हाय किड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल। ये हैं प्यारे प्यारे कलर्स। आज हम आपको कलर्स नेम बताएंगे और इसके साथ साथ ये प्यारा सा टेबल फैन बनाना और इसमें कलर करना भी सिखाएंगे। इतना अच्छे कलर देखने के लिए वीडियो में पूरे बने रहिए। आइए कलर्स नेम जानेंगे। येलो कलर, येलो कलर, येलो कलर ये रहा, ये वाला कलर करेंगे हम। येलो कलर, गोल्डन कलर, ये है गोल्डन कलर, यहाँ होगा गोल्डन कलर। रेड कलर, ये है रेड कलर, इसकी टंग में करेंगे रेड कलर। ब्राउन कलर, ब्राउन कलर। ग्रीन कलर, हेड पे लैंप पे करेंगे ग्रीन कलर। ब्लू कलर, ब्लू कलर। आइए कलर करते हैं। सबसे पहले हम करेंगे ग्रीन कलर। इसे देख के यहाँ पे करेंगे ग्रीन कलर। ओके किड्स, ग्रीन कलर। ये हम कर रहे हैं किड्स ग्रीन कलर। ये हो गया ग्रीन कलर। इसके बेस में हम करेंगे, इसे देख के, येलो कलर। आइए येलो कलर करेंगे। येलो कलर, ये हो गया येलो कलर। इसके बेस इसमें करेंगे हम, सपोर्ट में करेंगे गोल्डन कलर। सपोर्ट में करेंगे गोल्डन कलर किड्स। गोल्डन कलर, इसके बेस पे भी गोल्डन कलर करेंगे। ये हो गया गोल्डन कलर किड्स। और इसके बेस पे करेंगे येलो कलर। येलो कलर करेंगे किड्स।
ये हमारे पास बेस रेडी। इसमें करेंगे रेड कलर। ये हो गया रेड कलर। इसकी टंग में भी करेंगे रेड कलर। फिनिश। ओके किड्स, इसके हेड पे ग्रीन कलर, टंग में रेड कलर और इसकी बटन में रेड कलर और इसकी बेस यहाँ पे येलो कलर, बेस में येलो एंड गोल्डन कलर एंड स्टैंड में गोल्डन कलर। ये हमारा टेबल लैम्प, स्माइली टेबल लैम्प कंप्लीट। अगर वीडियो प्यारी लगी है तो प्लीज लाइक शेयर सब्सक्राइब बटन।